ठीक है, मेरा भी नवीन नॉब देख रहे नवीन टेक्निकल जोन। तो कोई आज हम बात करेंगे Realme P3 5G एंड P3X 5G के बारे में। एंड गई आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड्स प्रॉब्लम्स। तो गई अगर आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड प्राप्त नहीं हो रहा है, तो आप चाहते कि यह प्रॉब्लम्स आप ठीक करें, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करिएगा, आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि गाइस आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ से आप हटा दीजिएगा एंड वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को इनेबल कर दीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन पर रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। यहाँ से आप वॉल्यूम्स को फुल इंक्रीज कर दीजिएगा, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम एंड मीडिया वॉल्यूम्स को। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो इस स्टेप से आप जैसी सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी एंड आपके फ़ोन में साउंड आपको शो करने लगेगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।